एक और खबर शामिल करते हैं कसूर से। कसूर दरियाए सतलुज में गंडा सिंह के मुकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब, मुतअद्दिद मुकामात पर दरियाई कटाव जारी। गंडा सिंह के मुकाम पर पानी का अखराज 95,000 क्यूसेक रह गया। बीखीवंड, कालूवाला और हाकूवाला गांव शदीद मुतासर होने लगे। निचले दर्जे के सैलाब से दरमियाने दर्जे की सूरत हाल पर मुंतकली 2 रोज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा रिकॉर्ड किया गया। दूसरी तरफ ताहाल जमीनी राब्ता बहाल ना हो सका। घरों से पानी उतरने के बाद नुकसानात नुमाया होना शुरू हो गए। सैकड़ों मकानात जमीन बोस हो गए।